अस्सलामुअलैकुम, माय नेम इज़ ज़ैनुल आबिदीन। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करता हूँ अस्सलामुअलैकुम, माय नेम इज़ ज़ैनुल आबिदीन। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आप फेसबुक के ऊपर जाकर अपनी रील प्ले कर रहे हैं या किसी की रील प्ले कर रहे हैं, स्टोरी, और भाई साहब रील नहीं स्टोरी प्ले कर रहे हैं, और आगे से आपको मसला ये आ रहा है, उसकी आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रही, वॉल्यूम आपको नहीं जो है ना वो सुनाई दे रहा, साउंड नहीं सुनाई दे रहा। आखिर ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है? इसको आप कैसे सॉल्व कर सकते हो? मेरा नाम है जैन। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। ऐसा हेल्प कंटेंट आपका भी आप लोगों के लिए चैनल पर लाता रहता है। अब आपने करना क्या है? सबसे पहले मोबाइल में कोई भी मसला है, किसी भी एप्लीकेशन में मसला है, मोबाइल को पहले रीस्टार्ट करना चाहिए। एक दफ़ा बंद करके ऑन करना चाहिए। रीस्टार्ट करने से बहुत ज़्यादा मसाइल ठीक हो जाते हैं मोबाइल के अंदर। समटाइम मोबाइल हैंग हो जाता है, कोई ना कोई प्रॉब्लम आई होती है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने चेक करना है क्या आपके मोबाइल की आवाज़, मोबाइल का वॉल्यूम कम तो नहीं है। आप मसाइल देख रहे हैं, वॉल्यूम कम हो तो तभी मसला आ सकता है। ये बेसिक चीज़ें हैं, समझनी चाहिए। उसके बाद आप जाके नोटिफिकेशन बार में देखें, डू नॉट डिस्टर्ब तो नहीं लगा हुआ, DND जिसे कहा जाता है, ठीक है। ये आपका अगर ऑन है तो इसे ऑफ करें ताकि ये वॉल्यूम से रिलेटेड जो आपकी प्रॉब्लम है ना, ये सॉल्व हो जाए। यहाँ तक आप अंडरस्टैंड करके बेसिक चीज़ें जो शेयर करनी थी। अब आपने क्या करना है, अब भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो आपने प्ले स्टोर को कर लेना है ओपन। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपने सर्च में आना है और यहाँ पर आपने लिखना है फेसबुक, ठीक है। फेसबुक ऐप को कर लेना है आपने अपडेट। अगर फेसबुक को कोई अपडेट आई हुई है तो अपडेट करने से समटाइम जो बग्स होते हैं ना, जो एरर्स होते हैं, वो सॉल्व हो जाते हैं। आपके फेसबुक के अंदर जो बग होगा, इनके कोई न्यू अपडेट है, वो आ जाएगी। अपडेट पे क्लिक करेंगे, प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। ये बेसिक मेथड्स हैं, इनके अलावा कोई ऐसा मेथड नहीं है जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। अच्छा, जो चीज़ें बताई हैं इनको फॉलो कीजिएगा। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, हो सकता है कि भाई फेसबुक की तरफ से कोई ना कोई ग्लिच, कोई ना कोई प्रॉब्लम आई हो। अदरवाइज़ यही मेथड्स हैं, इनसे 100% आप सॉल्व कर पाओगे। अच्छा, एक और मेथड इंप्लीमेंट कर लीजिएगा। इसके लिए आप करें क्या, मैं आपको बताता हूँ। ऐप रिफ्रेश करनी है ना, लॉन्ग प्रेस करके रखें, ऐप इन्फो में जाएं, स्टोरेज एंड कैशे पे क्लिक करें, क्लियर स्टोरेज क्लियर कैशे कर दें, अकाउंट भी लॉग आउट हो जाएगा, ऐप फ्रेश हो जाएगी। अपडेट भी कर ले, फिर लॉगिन करें, 100% सोल्यूशन है। आखिरी मेथड ये इंप्लीमेंट कीजिएगा, लेकिन इसमें अकाउंट आपका बंद हो जाएगा, लॉग आउट हो जाएगा, दोबारा लॉगिन करना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट फॉर्मेटिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।